खेतों में जीवन, अपने किसान पिता के साथ काम करना। लाइफ इन द फील्ड्स, वर्किंग विद माय फार्मर फादर। एक किसान परिवार में पले बढ़े होने के कारण मेरा जीवन हमेशा से ही जमीन से जुड़ा रहा है। Growing up in a farmer's family, my life has always been closely tied to the land. मैंने अपने पिता के साथ खेतों में अनगिनत दिन बिताए हैं, प्रकृति के तौर तरीके सीखे हैं और खेती की कठिनाइयों और पुरस्कारों को समझा है। I have spent countless days in the fields working alongside my father, learning the ways of nature and understanding the hardships and rewards of farming. खेतों में बिताया गया हर दिन एक सबक है, एक अनुभव है जो मुझे जमीन, फसलों और बदलते मौसमों से जोड़ता है। Every day in the fields is a lesson, an experience that connects me to the land, the crops and the changing seasons. मेरे पिता एक मेहनती और जानकार किसान इस यात्रा में मेरे मार्गदर्शक रहे हैं। My father, a hard-working and knowledgeable farmer, has been my guide in this journey. जमीन तैयार करने से लेकर फसल काटने तक मैंने खेती के हर चरण में उनकी सहायता की है। From preparing the land to harvesting the crops, I have assisted him in every step of farming. खेत तैयार करना, preparing the field. किसी भी फसल को उगाने से पहले खेत को ठीक से तैयार किया जाना चाहिए। Before any crop can grow, the field must be prepared properly. यह खेती में पहला और सबसे महत्वपूर्ण कदम है। This is the first and one of the most important steps in farming. मैंने अपने पिता के साथ खेतों में कई सुबहें बिताई हैं, जमीन को साफ करते हुए, पत्थर हटाते हुए और यह सुनिश्चित करते हुए कि मिट्टी खेती के लिए तैयार है। I have spent many mornings in the fields with my father, clearing the land, removing stones and ensuring that the soil is ready for cultivation. हम अक्सर उपलब्ध संसाधनों के आधार पर बैलों या ट्रैक्टर का उपयोग करके जमीन की जुताई करके शुरुआत करते हैं। We often start by plowing the land, either using oxen or a tractor, depending on the resources available. हवा में ताज़ी मिट्टी की खुशबू भर जाती है और यह मुझे याद दिलाती है कि जीवन का एक नया चक्र शुरू होने वाला है। The rich smell of freshly thrown soil fills the air, and it reminds me that a new cycle of life is about to begin. मेरे पिता हमेशा मुझसे कहते हैं कि अच्छी मिट्टी की तैयारी फसल की सफलता को निर्धारित करती है। My father always tells me that good soil preparation determines the success of the crop. जुताई के बाद हम मिट्टी के बड़े बड़े ढेर तोड़ते हैं और खेत को समतल करते हैं। After plowing, we break large clumps of soil and level the field. इससे बीजों को ठीक से अंकुरित होने में मदद मिलती है और यह सुनिश्चित होता है कि पानी पूरे खेत में समान रूप से वितरित हो। This helps the seeds germinate properly and ensures that water is distributed evenly across the field. कभी कभी हम पोषक तत्वों से मिट्टी को समृद्ध करने के लिए जैविक खाद भी डालते हैं। Sometimes we also add organic manure to enrich the soil with nutrients. बाड़ और मेड़ बनाना, making fences and ridges. एक बार खेत तैयार हो जाने के बाद हमें इसे जानवरों और घुसपैठियों से बचाना चाहिए। Once the field is prepared, we must protect it from animals and trespassers. मैंने अपने पिता को खेतों के चारों ओर बाड़ बनाने में मदद करने में कई दिन बिताए हैं। I have spent several days helping my father build fences around the fields. हम मवेशियों और जंगली जानवरों को फसलों से दूर रखने के लिए लकड़ी के खंभे, बांस और कभी-कभी तार की बाड़ का भी इस्तेमाल करते हैं। We use wooden poles, bamboo and sometimes even wire fencing to keep cattle and wild animals away from the crops. लकड़ी के खंभों को काटना और ले जाना, गड्ढे खोदना
और उन्हें सुरक्षित करना कठिन काम है। इट इज़ हार्ड वर्क cutting wooden poles, digging holes and securing them in place. लेकिन यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि खेती में हमारे प्रयास व्यर्थ न जाएं। But it is necessary to ensure that our efforts in farming do not go to waste. कुछ खेतों में हम मेड़ और खांचे भी बनाते हैं, खासकर मक्का और सब्जियों जैसी फसलें लगाते समय। In some fields, we also create ridges and furrows, especially when planting crops like maize and vegetables. ये लकीरें पानी की उचित निकासी में मदद करती हैं और सुनिश्चित करती हैं कि जड़ों को पर्याप्त हवा मिले। These ridges help in proper water drainage and ensure that the roots get enough air. लकीरें बनाना एक थका देने वाला काम है। Making ridges is a tiring job. मैं मिट्टी को साफ सुथरी पंक्तियों में ढालने के लिए कुदाल का इस्तेमाल करता हूँ, धूप में पसीना बहाता हूँ, जबकि मेरे पिता मेरी तकनीक की निगरानी करते हैं और उसे सुधारते हैं। I use a hoe to shape the soil into neat rows, sweating under the sun, while my father supervises and corrects my technique. समय के साथ मैं इसमें बेहतर होता गया हूँ और अब मैं इसे लगभग उनके जितना ही अच्छे से कर सकता हूँ। Over time, I have become better at it, and now I can do it at most as well as him. बीज बोना, sowing the seeds. एक बार खेत तैयार हो जाने के बाद बीज बोने का समय आ जाता है। Once the field is ready, it is time to sow the seeds. यह खेती के मेरे पसंदीदा कामों में से एक है, क्योंकि यह किसी नई चीज़ को जीवन देने जैसा लगता है। This is one of my favorite parts of farming because it feels like giving life to something new. मेरे पिता और मैं सावधानी से सबसे अच्छे बीजों का चयन करते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि वे स्वस्थ और रोग मुक्त हों। My father and I carefully select the base seeds, ensuring that they are healthy and free from disease. कुछ बीजों को सीधे मिट्टी में बोया जाता है, जबकि अन्य को पहले नर्सरी में उगाया जाता है और बाद में मुख्य खेत में प्रत्यारोपित किया जाता है। Some seeds are sown directly into the soil, while others are first grown in nurseries and later transplanted into the main field. हम खेत में चलते हैं, फसल के आधार पर बीजों को हाथ से बिखेरते हैं या पंक्तियों में रखते हैं। We walk across the field, scattering seeds by hand or placing them in rows, depending on the crops. मेरे पिता हमेशा मुझे सटीक होने की याद दिलाते हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि बीज समान रूप से दूरी पर हों ताकि उन्हें बढ़ने के लिए पर्याप्त जगह मिले। My father always reminds me to be precise, making sure the seeds are evenly spaced so that they have enough room to grow. बुआई के बाद हम बीजों को मिट्टी से ढक देते हैं और खेत को धीरे धीरे पानी देते हैं। After sowing, we cover the seeds with soil and water the field gently. काम करते समय मैं कल्पना करता हूँ कि आने वाले हफ्तों में छोटे छोटे बीज अंकुरित होकर मजबूत और स्वस्थ पौधे बन जाएंगे। As we work, I imagine the tiny seeds sprouting into strong, healthy plants in the coming weeks. फसलों को पानी देना, watering the crops. पानी फसलों के लिए जीवन है और यह सुनिश्चित करना कि उन्हें पर्याप्त नमी मिले खेती का एक जरूरी हिस्सा है। Water is love for crops and ensuring they get enough moisture is an essential part of farming. कुछ खेत बारिश पर निर्भर होते हैं जबकि अन्य को सिंचाई की जरूरत होती है। Some fields depend on rainfall while others require irrigation. मैं अपने पिता को सिंचाई प्रणाली स्थापित करने में मदद करता हूँ, चाहे वह नहरों, स्प्रिंकलर या छोटे भूखंडों के लिए साधारण पानी में डिब्बों का उपयोग करना हो। I help my father in setting up the irrigation system, whether it is using canals, sprinklers, or simple watering cans for small plots. शुष्क मौसम के दौरान फसलों को पानी देना एक रोज का काम बन जाता है। During the dry season, watering the crops becomes a daily task.
हम सुबह जल्दी उठकर पानी के चैनल खोलते हैं या पंप चलाते हैं। वी वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग टू ओपन द वाटर चैनल्स और ऑफर द। बहते पानी की आवाज़ सुकून देती है और मुझे प्यासे पौधों को उत्सुकता से इसे सोखते हुए देखना अच्छा लगता है। द साउंड ऑफ फ्लोइंग वाटर इज सूदिंग एंड आई एंजॉय वॉचिंग द थर्स्टी प्लांट्स एब्जॉर्ब इट ईगरली। हालांकि बहुत ज़्यादा पानी हानिकारक भी हो सकता है, इसलिए हमें सही मात्रा में पानी देने के लिए सावधान रहना चाहिए। However, too much water can also be harmful, so we must be careful to provide just the right amount. जुताई और निराई, प्लोइंग एंड वीडिंग। जैसे जैसे फसलें बढ़ती हैं, खरपतवार पोषक तत्वों, पानी और सूरज की रोशनी के लिए उनसे प्रतिस्पर्धा करना शुरू कर देते हैं। As the crops grow, weeds start to compete with them for nutrients, water and sunlight. निराई सबसे थका देने वाले कामों में से एक है, लेकिन यह जरूरी है। Weeding is one of the most tiring jobs, but it is necessary. मैं अपने पिता को हाथ से खरपतवार निकालने में मदद करता हूँ या जड़ों से उन्हें काटने के लिए एक छोटी कुदाल का उपयोग करता हूँ। I helped my father pull out weeds by hand or use a small hoe to cut them from the root. कभी कभी हम बड़े खेतों से खरपतवार हटाने के लिए बैलों या यांत्रिक हल का भी उपयोग करते हैं। Sometimes we also use oxen or mechanical plows to remove weeds from larger fields. इस काम के लिए धैर्य और दृढ़ता की आवश्यकता होती है। This job requires patience and persistence. जब हम एक पंक्ति से दूसरी पंक्ति में खरपतवार साफ करते हुए आगे बढ़ते हैं तो सूरज की तपिश हम पर पड़ती है। The sun beats down on us as we move from row to row clearing the weeds. लेकिन खेत को साफ सुथरा और बिना किसी अवांछित प्रतिस्पर्धा की फसल को फलते फूलते देखना संतोषजनक होता है। But it is satisfying to see the field clean and the crops thriving without any unwanted competition. मेरे पिता अक्सर कहते हैं कि खरपतवार मुक्त खेत एक मेहनती किसान की निशानी है। My father often says that a weed-free field is a sign of a hard-working farmer. उर्वरक और दवाइयाँ डालना, applying fertilizer and medicines. अच्छी फसल सुनिश्चित करने के लिए हमें फसलों को अतिरिक्त पोषक तत्व प्रदान करने चाहिए। To ensure a good harvest, we must provide the crops with additional nutrients. मैं अपने पिता की मदद जैविक और रासायनिक दोनों तरह के उर्वरकों को डालने में करता हूँ। I assist my father in applying fertilizers with organic and chemical. हम आवश्यक मात्रा को ध्यान से मापते हैं और इसे पूरे खेत में समान रूप से फैलाते हैं। We carefully measure the required amount and spread it evenly across the field. गाय की गोबर और खाद जैसे जैविक उर्वरक लंबे समय में मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार करते हैं, जबकि रासायनिक उर्वरक पौधों को त्वरित पोषण प्रदान करते हैं। Organic fertilizers like cow dung and compost improve the soil's quality in the long run, while chemical fertilizers provide quick nutrition to the plants. उर्वरकों के अलावा हमें फसलों को कीटों और बीमारियों से भी बचाना होता है। In addition to fertilizers, we also have to protect the crops from pests and disease. कभी-कभी छोटे कीड़े पौधों पर हमला करते हैं, उनके पत्ते खा जाते हैं या उनकी जड़ों को नुकसान पहुंचाते हैं। Sometimes small insects attack the plants, eating their leaves or damaging their roots. मेरे पिता और मैं नियमित रूप से पौधों का निरीक्षण करते हैं, संक्रमण के संकेतों की तलाश करते हैं। My father and I inspect the plants regularly, looking for signs of infestation. जब ज़रूरत होती है तो हम फसलों को स्वस्थ रखने के लिए कीटनाशक या नीम के अर्क जैसे प्राकृतिक उपचार का उपयोग करते हैं। When needed, we apply pesticides or natural remedies like neem extract to keep the crops healthy. कटाई कड़ी मेहनत का इनाम। Harvesting, the reward of hard work. महीनों की कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार फसलों की कटाई का समय आ जाता है। After months of hard work, the time finally comes to harvest the crops. यह खेती का सबसे रोमांचक और संतोषजनक हिस्सा है। This is the most exciting and satisfying part of farming.
चावल के खेत सुनहरे हो जाते हैं, मक्के के दाने भर जाते हैं और सब्जियां तोड़ने के लिए तैयार हो जाती है। द राइस fields turn golden, the maize cobs are full and the vegetables are ready for picking. मैं अपने पिता की आंखों में गर्व देख सकता हूँ जब वो पूरी तरह से उनकी फसलों की जांच करते हैं, यह जानते हुए कि उनके प्रयासों का फल मिला है। I can see the pride in my father's eyes as he examines the fully grown crops, knowing that his efforts have paid off. हम सुबह सुबह दरांती और टोकरियां लेकर इकट्ठा होते हैं, ध्यान से फसलों को काटते हैं और उन्हें इकट्ठा करते हैं। We gather early in the morning with sickles and baskets, carefully cutting the crops and collecting them. कटाई एक व्यस्त समय होता है और कभी कभी पड़ोसी और रिश्तेदार भी मदद करने के लिए शामिल हो जाते हैं। Harvesting is a busy time and sometimes neighbors and relatives join in to help. जब हम साथ मिलकर काम करते हैं तो खेत हंसी और बातचीत से भर जाते हैं, प्रकृति की उदारता का जश्न मनाते हैं। The fields are filled with laughter and conversation as we work together, celebrating the bounty of nature. उत्पादों का भंडारण और बिक्री, स्टोरिंग एंड सेलिंग द प्रोड्यूस। कटाई के बाद फसलों को खराब होने से बचाने के लिए उन्हें ठीक से संग्रहित किया जाना चाहिए। Once harvested, the crops must be stored properly to prevent spoilage. मैं अपने पिता की मदद से अनाज को धूप में सुखाता हूँ, भूसी और अशुद्धियाँ निकालने के लिए उन्हें फटक कर बोरे में भरता हूँ। I help my father in drying the grains under the sun, winnowing them to remove husks and impurities and storing them in sacks. कुछ उपज हम अपने खाने के लिए रख लेते हैं जबकि बाकी को बाजार ले जाया जाता है। Some of the produce is kept for our own consumption while the rest is taken to the market. फसल को बाजार ले जाना अपने आप में एक अलग अनुभव है। Taking the crops to the market in another experience in itself. मैं अपने पिता के साथ स्थानीय बाजार जाता हूँ जहाँ किसान अपनी उपज बेचने के लिए इकट्ठा होते हैं। I accompany my father to the local market where farmers gather to sell their produce. बाजार में चहल पहल रहती है, लोग मोल भाव करते हैं, व्यापारी अनाज की बोरियां तौलते हैं और ताज़े फलों और सब्जियों की खुशबू हवा में खुली रहती है। द मार्केट इज फुल ऑफ एक्टिविटी विद पीपल बार्गेनिंग, ट्रेडर्स weighing sacks of grains and the aroma of fresh fruits and vegetables filling the air. फसल बेचने से संतुष्टि का एहसास होता है क्योंकि यह खेती की लंबी प्रक्रिया का अंतिम चरण होता है। Selling the crops brings a sense of fulfillment as it is the final step in the long process of farming. खेती से सबक, lessons from farming. पिता के साथ खेतों में काम करने से मुझे कई मूल्यवान सबक मिले हैं। Working in the fields with my father has taught me many valuable lessons. मैंने धैर्य, कड़ी मेहनत और समर्पण का महत्व सीखा है। I have learned the importance of patience, hard work and dedication. खेती सिर्फ फसल उगाने के बारे में नहीं है, यह प्रकृति का सम्मान करने, मौसम को समझने और चुनौतियों के लिए तैयार रहने के बारे में है। Farming is not just about growing crops, it is about respecting nature, understanding the seasons and being prepared for challenges. ऐसे समय आते हैं जब हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, अप्रत्याशित सूखा, बाढ़ या कीटों का हमला, लेकिन मेरे पिता कभी हार नहीं मानते। There are times when we face difficulties, unexpected doubts, floods or pest attacks, but my father never gives up. वह हमेशा इन चुनौतियों से पार पाने का कोई ना कोई रास्ता खोज ही लेते हैं और उनका लचीलापन मुझे प्रेरित करता है। He always finds a way to overcome these challenges and his resilience inspires me. खेती ने मुझे भोजन की कद्र करना और उसे कभी बर्बाद न करना भी सिखाया है क्योंकि मैं जानता हूँ कि हर अनाज को उगाने में कितनी मेहनत लगती है। Farming has also taught me to appreciate food and never waste it, knowing how much effort goes into producing every grain. मिट्टी में निहित जीवन, a life rooted in the soil. भले ही खेती शारीरिक रूप से थका देने वाली हो, लेकिन यह एक ऐसा जीवन है जिसे मैं संजो कर रखता हूँ। Even though farming is physically demanding, it is a life I cherish.
जमीन से जुड़ाव, फसल को उगते हुए देखने की खुशी और अच्छी फसल की संतुष्टि सारी मेहनत को सार्थक बनाती है। द कनेक्शन विद द लैंड, द जॉय ऑफ सीइंग क्रॉप्स ग्रो एंड द सेटिस्फैक्शन ऑफ ए गुड हार्वेस्ट मेक ऑल द हार्ड वर्क वर्थ। अपने पिता के साथ खेतों में बिताया हर दिन हमारे रिश्तों को मजबूत बनाता है और खेती के पेशे के प्रति मेरा सम्मान और भी गहरा हो। Every day in the fields with my father strengthens our bond and defends my respect for the farming profession. जब मैं उनके साथ काम करना जारी रखता हूँ तो मुझे पता है कि ये अनुभव में हमेशा मेरे साथ रहेंगे। As I continue working alongside him, I know that these experiences will stay with me forever. चाहे मैं पूर्णकालिक किसान बन जाऊं या जीवन में कोई अलग रास्ता चुनूं, खेतों से मिले सबक हमेशा मेरा मार्गदर्शन करेंगे। Whether I become a full-time farmer or choose a different path in life, the lessons from the fields will always guide me. खेती सिर्फ एक पेशा नहीं है, यह जीने का एक तरीका है, दृढ़ता की यात्रा है और उस जमीन के प्रति गहरा प्यार है जो हमें सहारा देती है। Farming is not just an occupation. It is a way of life, a journey of perseverance, and a deep-rooted love for the land that sustains us.